Assalamualaikum. I am Dr. Khan Rumana from Department of Zoology, JT Arts, Science and Commerce College for Women, Malegaon. Dear student, I heartily welcome you in my video lecture. Today my topic is pearl oyster. This topic is from SYBSC Zoology paper 2. Oysters are belongs to the phylum Molluscas. And as you know that molluscas are the animals in which soft bodied animals are covered or protected by hard and protective shell, and such shells are made by a single piece or two pieces. If the shell is made by single piece, such organisms or such molluscas are called as a univalve. But in case of oyster, two pairs of shells are present, and between these two shell, soft bodied animal is lie. Hence oyster is also called as a bivalve. And oyster have ability to produce high quality pearl or gem. Pearl oyster belongs to the family Pieridae. Their class is Bivalvia and their genus is Pinnectida. Pearl producing molluscas called pearl oyster. Pearl is white, highly shining, globular, calcareous product found within the shell of oyster. It is called moti or muktaphal. तो पर्ल क्या होते हैं? ये जो एक्चुअली मोती होते हैं, एंड सच पर्ल्स आर फॉर्म्ड इनसाइड द बॉडी ऑफ ओइस्टर, एंड फॉर्मेशन ऑफ द पर्ल इज देयर फिजियोलॉजिकल प्रोसेस और मैकेनिज्म. द पर्ल्स आर वाइट एंड हाईली शाइनिंग ग्लोबुलर कैलकेरियस स्ट्रक्चर formed inside the body of oyster. Pearls are formed inside the shell of certain molluscas as a defense mechanism against potentially threatening irritants such as parasite inside the shell or an attack from outside that injures the mantle tissues. Actually, pearl formation is nothing but it is a physiological mechanism. The body of oysters are covered by shell, and inside the shell there is another thick muscular membrane is present, which is called as a mantle. When any object, any foreign particles or parasite is attached to the mantle, at that time what happened? Mantle secrete a sticky substances which is called as a nacreous layer. और ये nacreous layer जो होती है वो किसी भी जो भी object होता है, shell particle होता है या sand particle या foreign particles, उसके इर्द गिर्द जो ये nacreous layer जो उसको envelop कर लेती है, एक गिलाफ बना लेती है. और जब such envelop contact with air, और जब ये nacreous layer का envelop when contact with air, they become hard and tough and they look like shining, और उसमें जो है चमक आ जाती है. और फाइनल इस तरीके से जो है वो ओइस्टर के बॉडी के अंदर जो है वो इस तरीके से पर्ल बनने का प्रोसेस जो है वो चलता है. द मॉलुस्कास क्रिएट्स पर्ल सैक टू सील ऑफ द रिटर्नट. तो ये ओइस्टर क्या मॉलुस्कास क्या करते हैं? दे फॉर्म द पर्ल सैक, और वो भी जो इरिटेंट जो भी होता है पैरासाइट सैंड पार्टिकल शेल पार्टिकल उसको जो कवर कर लेते हैं. इस तरीके से जो वो पर्ल्स आर दस द रिजल्ट ऑफ एन इम्यून रिस्पॉन्स एनालॉग इन द ह्यूमन बॉडी टू कैप्चर ऑफ एन एंटीजन बाय द फैगोसाइट और फैगोसाइटोसिस. जिस तरीके से ह्यूमन बींग की बॉडी में एंटीजन और एंटीबॉडीज का रिएक्शन होता है, वेन एनी पैरासाइट एनी जर्म्स pathogen attack to body of the human being, immediate what happened, human's body release antibodies which are toxic proteinaceous substances and they try to kill such pathogen. तो इसी तरीके से जो है वो जब कोई भी
पैरासाइट, पैथोजन, फॉरेन पार्टिकल्स या सैंड पार्टिकल, शेल पार्टिकल मॉइस्चर के बॉडी को अटैक करते हैं या चिपक जाते हैं, तो एट दैट टाइम इमीडिएट देयर मेंटल रिलीज द नेक्यूरस लेयर अराउंड सच फॉरेन पार्टिकल्स। तो इस तरीके से जो है वो, जिस तरीके से एंटीजन और एंटीबॉडीज़ का रिएक्शन होता है, इसी तरीके से जो है वो नेक्रस लेयर जो वो रिलीज होती है इन रिएक्शन ऑफ द प्रेजेंस ऑफ एनी फॉरेन पार्टिकल। इस तरीके से जो वो पर्ल बनने का प्रोसेस जो मोलुस्कास की बॉडी में चलता है। द वेरियस स्पेसीज ऑफ पिनेक्टेडा प्रोड्यूस डिफरेंट मैक्सिमम साइज एंड कलर ऑफ द पर्ल डिपेंडिंग ऑन द साइज ऑफ द स्पेसीज एंड द नेचुरल कलर ऑफ द नेकर इनसाइड द शेल। अब अगर कोई लार्ज साइज़ का पार्टिकल, फॉरेन पार्टिकल्स मेंटल या मोलस्कास की बॉडी से चिपक जाता है तो देर इज़ अ फॉर्मेशन ऑफ अ लार्ज साइज्ड पर्ल। उस वक्त जो बड़ी साइज़ का पर्ल या मोती बनेगा एंड द कलर ऑफ द पर्ल इज़ डिपेंड ऑन द सिक्रीशन ऑफ द नेकरस लेयर। तो नेकरस सिक्रीशन जिस कलर की होती है, उस कलर का जो वो पर्ल तैयार होता है। All shelled molluscas can by natural process produce some kind of the pearl when an irritating microscopic object become trapped within its mental fold. But the great majority of these pearl are not valued as gemstone. ज़्यादातर molluscas में जो ये process होता है, उनके अंदर जो है वो nacreous layer mental secrete करते हैं और इस तरीके से जो foreign particles से जो वो एक हार्ड सब्सटेंस बनती है, लेकिन हर मोलुस्काज में जो वो जेम स्टोन या जो रियल मोती जो वो हर मोलुस्काज में नहीं बनते हैं, बल्कि रियल पर्ल्स आर फॉर्म्ड इनसाइड द बॉडी ऑफ ओएस्टर। नेकरस पर्ल द बेस्ट नोन एंड मोस्ट कमर्शियल सिग्निफिकेंट आर प्राइमरीली प्रोड्यूस्ड बाय टू ग्रुप ऑफ द मोलुस्काज। तो जो रियल पर्ल जो होते हैं, दे आर प्रोड्यूस्ड बाय द टू ग्रुप्स ऑफ द मोलुस्कास, दीज आर बायवॉल्व एंड क्लैम्स। अ नेकरस पर्ल इज मेड फ्रॉम लेयर ऑफ नेकर बाय द सेम लिविंग प्रोसेस एज इज यूज्ड इन द सिक्रीशन ऑफ द मदर ऑफ द पर्ल विच लाइज द शेल। इस तरीके से जो है वो नेकरस लेयर इज एवरी टाइम रिस्पॉन्सिबल फॉर द फॉर्मेशन ऑफ पर्ल और जेमिस्टोन। नेकरस सिक्रीशन अगर नहीं होगी तो पर्ल या जेमिस्टोन का फॉर्मेशन नहीं होगा। फिगर में आप देख सकते हो, दिज आर द टू शेल ऑफ द ओएस्टर और दोनों शेल के दरमियान में जो वो कलरफुल जेम्स और पर्ल जो वो पाए जाते हैं। इस तरीके से जो है वो इनके शेल्स को रप्चर करके, ब्रेक करके जो मोतियों को हासिल किया जाता है। पर्ल विच आर ऑब्टेन्ड फ्रॉम द ओइस्टर्स, दे आर ऑफ टू टाइप्स, नेचुरल पर्ल एंड कल्चर्ड पर्ल। नेचुरल पर्ल किसे कहते हैं? नेचुरल पर्ल्स फॉर्म्ड विदाउट ह्यूमन इंटरवेंशन एंड दे आर वेरी रेयर। ह्यूमन बींग के बिना किसी दखल अंदाजी के नेचुरली ओइस्टर के बॉडी में जो पर्ल बनने का प्रोसेस होता है, उसको जो है वो नेचुरल पर्ल कहा जाता है। और नेचुरल पर्ल हासिल करने के लिए जो वो हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ दी ओइस्टर और मसल्स आर कलेक्टेड एंड दे आर ओपन्ड। उनके शेल को ब्रेक करते हैं, उनको ओपन किया जाता है, उनको किल किया जाता है और उनकी बॉडी से, उनकी बॉडी के अंदर दोनों शेल्स के दरमियान में जो पर्ल होते हैं, चिपके हुए होते हैं, उनको जो है वो इस तरीके से जो वो हासिल किया जाता है। इसके बाद जो है वो सेकंड टाइप ऑफ द पर्ल, इट इज़ कॉल्ड एज अ कल्चर्ड पर्ल। कल्चर्ड पर्ल्स आर द रिस्पॉन्स ऑफ द शेल टू अ टिश्यू इम्प्लांट। यानी इसमें क्या होता है, नेचुरल पर्ल जो होते हैं, नेचुरली अगर उनके शेल या मेंटल में, ओस्टर के शेल या मेंटल में कोई भी चीज़ नेचुरली अडहेयर हो जाती है या कोई पैरासाइट अटैक करता है, तो नेचुरली दे सिक्रेट द नेकरस लेयर और इस तरीके से पर्ल बनने का प्रोसेस चलता है। लेकिन कल्चर्ड पर्ल में क्या किया जाता है, शेल पार्टिकल, सैंड पार्टिकल को जो वो इम्प्लांट किया जाता है उनकी बॉडी में, जो ओइस्टर के बॉडी के दो शेल्स के दरमियान में जो उनको जो है वो
इम्प्लांट किया जाता है, उनको अडहेयर किया जाता है, उनको जो रखा जाता है। और जैसे ही शेल पार्टिकल या सैंड पार्टिकल शेल्स के दरमियान में रखा जाता है, मेंटल से अडहेयर किया जाता है, तो इमीडिएट मेंटल सिक्रेट द नेक्रस लेयर अराउंड सच फॉरेन पार्टिकल्स वॉट एवर दी सैंड पार्टिकल और शेल पार्टिकल। तो इस तरीके से जो वो दे आर फोर्स्ड, उनको जो वो फोर्सफुली जो है वो इस प्रोसेस में ऑयस्टर्स को लगाया जाता है और इमीडिएट जो है वो पर्ल बनने का प्रोसेस जो है वो ऑयस्टर की बॉडी में स्टार्ट हो जाता है। तो ये तरीका जो होता है इट इज़ कॉल्ड एज अ कल्चर्ड पर्ल, जिनको आर्टिफिशियल पर्ल भी कहा जाता है। आर्टिफिशियली तरीके से जो है वो ऑयस्टर को जो है वो इसमें इन्वॉल्व किया जाता है कि दे हैव टू फॉर्म द पर्ल इनसाइड देयर बॉडी। इसके अलावा जो है वो हार्वेस्टिंग ऑफ द पर्ल्स आर ऑल्सो टेक्स प्लेस। हार्वेस्टिंग ऑफ द पर्ल मीन्स टू किल द ऑयस्टर, टू पुल देयर शेल, उनके शेल्स को रप्चर किया जाता है और उनकी बॉडी से जो है वो पर्ल को हासिल किया जाता है। दिस फिनोमिना इज कॉल्ड एज अ हार्वेस्टिंग ऑफ द पर्ल। पर्ल्स आर हार्वेस्टेड इन द मंथ ऑफ डिसम्बर टू फेब्रुवरी आफ्टर द कम्प्लीशन ऑफ 3 ईयर्स ऑफ इंसर्शन ऑफ फॉरेन पार्टिकल्स। अगर आप फॉरेन पार्टिकल को ऑयस्टर के बॉडी में इंसर्ट करते हैं, चिपका देते हैं, उसको इंटर करते हैं, तो उसके बाद जो है वो ऑयस्टर रिक्वायर्ड 3 ईयर्स फॉर कंप्लीट फॉर्मेशन ऑफ द नेचुरल पर्ल। द ऑयस्टर्स आर कलेक्टेड एंड दे आर अलाउड टू रॉट फॉर फ्यू डेज एंड दे आर ओपन्ड, दे आर वॉश्ड एंड कलेक्ट द पर्ल कंटेन इन देम। इस तरीके से जो है वो जब 3 साल के बाद उनके बॉडी के अंदर पर्ल का फॉर्मेशन कंप्लीट हो जाता है, तो सच ऑयस्टर्स को कलेक्ट किया जाता है, उनको किल किया जाता है, उनके जो शेल जो होते हैं उसको ओपन करके उनकी बॉडी में जो शेल, जो उनके शेल या मेंटल से जो पर्ल अडहेयर होते हैं, चिपके हुए होते हैं, उनको जो इस तरीके से जो वो हासिल किया जाता है। व्हेन वी सी द कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ द पर्ल वी सी दैट पर्ल्स आर मेड बाय नियर अबाउट 90% ऑफ द कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम से बने हुए होते हैं। इसके अलावा जो है वो सम ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस और रेसिड्यूज आर ऑल्सो प्रेजेंट इन द पर्ल। तो इस तरीके से जो वो जो रियल पर्ल सच्चे मोती जो होते हैं ऑयस्टर की बॉडी से जो वो हासिल किया जाता है। थैंक यू।